दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद इब्राहिम। जिस किसी को भी सर्दी और कफ बहुत ज़्यादा जमता हो, गर्म दूध में अदरक मात्र 25 ग्राम उबालकर एक गिलास दूध में डेली शाम को सोते वक्त पिए तो उसका जो है कफ 1.5 महीने में निकल जाएगा। तो आप सभी लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा, जितना हो सके उतना सब्सक्राइब करिए और लाइक करिएगा। 500 लाइक मिल जाए अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छा होगा। इस वीडियो को सदक़े जारिया समझ के आगे फॉरवर्ड करिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़, बाय।